ओ भाई, मुझे लगा रुको भाई लोग इसको चेस करते हैं। यहाँ पे पानी हो रही है अपन भाई। एक बार ये देख लो, ये व्यू चेक करो एक बार, क्या गजब लग रहा है नहीं। वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल भाई। तो देख सकते हो आज कहाँ पे आए, और देखो यहाँ पे अपनी वैन खड़ी है पीछे, और एक बार देख सकते हो पीछे भाई आज अपन आए हैं कहाँ पे, सास कमान, और डैम दूसरी साइड है और हम ये वाली साइड है। और ये वाली साइड कहाँ पे, एकदम मस्त एकदम कॉर्नर वार्नर है यहाँ पे। ये रही अपनी वैन, क्या मस्त लग रही है। और ये जो है कोई कार नहीं, जितना मस्त दिख रहा है इतना मस्त जो है तो साउंड निकलता है आज इसका साउंड। और जो ये अपना इसमें जो टायर इंस्टॉल किया हुआ है ना, ये अपोलो अल्फा H1, ये देख सकते हो साइड से कुछ भी ग्रिप जो इसका यूज़ नहीं हुआ। तो आज अपन यहाँ पे उसी का यूज़ करने वाले हैं। सो बने रहना वीडियो में, बहुत मज़ा आने वाला है। कान में हेडफोन पहनना है ना, अभी बता रहा हूँ। ये वीडियो देख रहे हो तो हेडफोन पहन के देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। भाई लोग यार जल्दबाजी में मैं इसका DB किलर निकालना भूल गया, और DB किलर निकालना क्यों इम्पोर्टेंट है आप लोग को पता ही है भाई। बिना DB किलर के साउंड बहुत मस्त करती है अपनी बाइक। नेक्स्ट वीडियो आएगा वो विथ DB किलर आएगा। और आज के वाले वीडियो में अपन जो है इसको मैक्स RPM पे भगाएंगे, वो भी विदाउट DB किलर कॉर्नर्स पे। तो मज़ा बहुत आने वाला है, और मैं यही रिकमेंड करूँगा आप लोग बस वीडियो हेडफोन पहन के देखना। हाँ भाई, ये हो जा तू पहले। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। गणपति बप्पा मोरया। सो भाई लोग यहाँ पे रुक के जो मैं रेव नहीं करूँगा, क्योंकि ये अपना पब्लिक भाई। एक बार ये देख लो, ये व्यू चेक करो एक बार, क्या गजब लग रहा है नहीं। और क्या मस्त हरा भरा लग रहा है, और क्या किरणें दिख रही है भाई सूरज मामा की। अपने वीडियो की तरफ आते हैं। सो वहाँ पे बैठ के मैं रेव नहीं किया, अपन रनिंग में रेव करेंगे। सो भाई लोग वेलकम बैक। अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। ओह भाई, ये वीडियो के स्टार्टिंग में मेरे साथ हर बार ये होता है, कोई ना कोई आ ही जाता है सामने। भाई क्या फेंक रही है वैम उठा के। ओ भाई साहब, और ये ऐसे बीच में खड़े हैं। ओ भाई क्या है ये, पूरा बम से रोड पे जो उछाल के फेंक रही है। मुझे लगा था ये टायर्स की वजह से होता होगा, लेकिन नहीं भाई, ये रोड ही ऐसा है। ओ भाई नहीं नहीं नहीं, अरे अरे सुन रहे हो क्या? ये वीडियो बस हेडफोन पहन के देखना। और मेरे को बिलीव नहीं हो रहा, ये यहाँ पे मैंने नाइट राइड की थी, लिटरली नाइट में। इतना बहुत भाई, ओ भाई क्या हो गया है रोड को भाई साहब। ओह भाई, मेरे को तो डर ही लग रहा है यार। अब आई होप यार मेरा आवाज़ आ रहा होगा सही से। देखो ये पटाखे भाई साहब, क्या पटाखे फोड़ रही है।
ओ भाई, जिन लोगों ने भी हेडफोन पहना होगा ना उनको तो मज़ा ही आ रहा होगा यार। अभी भी मौका है, हेडफोन दबा लो। क्या मस्त रोड है भाई। ऐसे ख़राब रोड भी है थोड़ा सा बीच बीच में, तो इसके वजह से आराम से। क्या गंदा हो गया भाई रोड। लास्ट टाइम जब आया था लिटरली में तो इतना मस्त रोड था। आज के वाले वीडियो में तो भाई मज़ा ही नहीं आया यार, सच बता रहा हूँ। और हर हर महादेव, ये अपने शंभू जी। सोचा नहीं था भाई ऐसा होगा यार। इस बार इतना ज़्यादा रोड का हालत ख़राब हो गया है। और ये कब हुआ है पता है? ये बारिश के सीज़न में हुआ है। बारिश के पहले आया था मैं तो ये लिटरली इतना मस्त रोड था, इतना साफ क्लीन रोड था ना। यहाँ पे मैंने इतनी बाइक भगाई ना भाई, लोग जाके चेक कर सकते हो वो वाला वीडियो, जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही दिखाया आप लोग को। भाई क्या था ये भाई, वर्थ नहीं है। आज की राइड है ना, आप लोग को बताओ तो वर्थ नहीं लग रही है मुझे। सो भाई लोग, हाँ, निराश कर दिया भाई। इससे अच्छा तो रोड जहाँ से मैं आया था वही था। ओ भाई क्या मतलब, सूरज मामा चमक रहे। ऐसे अगर रोड चमचमाता रहता तो मज़ा ही आ जाता नहीं। छोड़ो कोई नहीं। ये आ गए हम केरल में। ये रहा अपना केरल। ओ भाई क्या फेंक रही है उठा उठा के। ये देखो, लो कर लो राइड। मेरे को करनी नहीं भाई राइड, मैं बस कर रहा आज। हाईवेज आर ओके बट दिस टू गुड यार। बहुत मज़ा आता है यार यहाँ पे भी। ये अपने गांव के रोड रहते एकदम नीट एंड क्लीन रहने चाहिए। ऐसा अगर रोड रहेगा ना तो भी मज़ा आएगा। लाउड हो गई है भाई यार। ओह भाई। A few moments later. ओह भाई, मुझे लगा, रुको भाई लोग इसको चेस करते हैं, मज़ा आएगा। मुझे लगा पीछे से कोई बाइक एग्जॉस्ट लगा के आ रही है। ओ भाई आवाज़ ही चला गया। चेस करते बोला भाई, यहीं पे रुक गया ये तो बंदा। कोई नहीं, अपन अपना वीडियो बनाते हैं। ओ भाई मुझे लगा अब मज़ा आएगा, लेकिन साला वो तो यू टर्न लेके चला गया। भाई क्या कॉर्नर है यार, मेरी फट रही है। और मेरे को बिलीव नहीं हो रहा, यहाँ पे मैंने नाइट राइड की थी फुल पावर जाके। खतरनाक राइड, चेक करो भाई जाकर, वो भी मैक्स आरपीएम।
इसी की तरह, यही वीडियो की तरह सेम भगाई थी भाई। यहाँ पे पानी हो रही है अपन भाई साहब, जहाँ से वीडियो स्टार्ट किया तो वहीं पे आ गए। कोई नहीं, अब आगे की राइड एंजॉय करो। थोड़ा आगे चलते हैं और वीडियो को एंड कर देते हैं। भाई ये है रोड भाई, ये है रोड। ऐसे मैक्स आरपीएम भगाने में मज़ा आता है यार। लग रहा है बातें ही ना करो भाई, आप लोग भी यही एंजॉय करो मस्त। ओ भाई, अब मजा आ रहा है भाई लिटरली। और ये वाला वीडियो है ना, मोशन ब्लर के साथ देखने में और भी ज़्यादा मज़ा आ रहा है। नहीं ऐसे मोशन ब्लर और ये साउंड, ये थ्रिल, भाई साहब। ओ भाई, मैं ऐसे भगाते भगाते घर चले जाऊंगा भाई, इतना मज़ा आ रहा है अब। और वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा भी हो रहा है। ओ भाई, ओ भाई साहब, ये एंजॉय करो। ये कितना मस्त ऐसे केव की तरह लग रहा है ना, गुफे की तरह मस्त ऐसे दोनों साइड से पेड़ हग कर रहे हैं एक दूसरे को। ओ दादी अम्मा रुक जाओ। और आई होप यार आप लोगों ने वीडियो एंजॉय की होगी। अगर मुझे नहीं लगता कि उतना मज़ा आया होगा, लेकिन थोड़ा बहुत भी एंजॉय किया होगा, तो आप लोग जाते जाते एक प्यारा सा लाइक कर सकते हो और एक कमेंट भी कर सकते हो कि आप लोग को सच में भाई वीडियो अच्छा लगा नहीं लगा। मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक के लिए मज़े करना, ख्याल रखना अपना और राइड सेफ करना भाई लोग। ये हमारी तरह जाके हाइपर राइड करने मत लग जाना कहीं पे भी। हम करते हैं भाई, देख सकते हो, हम ग्लव्स पहनते हैं, हम राइडिंग जैकेट पहनते हैं, उसके बाद ही करते हैं। और ऊपर से हमारे पास हेलमेट भी रहता है। सो आप लोग ये बिना हेलमेट और ऐसे ही ट्राई करने की कोशिश मत करना। मिलते हैं ऐसी किसी अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।